अभी आए हूँ तो इनको ऐसा करते हैं, अंडा भी उसने उधर दिए हुए, लेकिन फिर भी आज़ाद कर, इनका भी ओपन कर दिया और इसके बाद ये प्लामेट को भी आज़ादी दे दी आज। ये देखें सबको आज़ाद कर दिया है। ये आगे अपना लव बर्ड आ गए, डायमंड अब आज़ाद कर, तो सॉलिड रीज़न इस वजह से ये इनको क्यों नहीं किया, लेकिन यार टच कर लेना है ताकि आपसे कुछ चीज़ मिस ना हो सके। गेट दरवाज़ा खोल दिया, मैंने कहा जो मर्जी जगह अपने लिए तलाश करते हैं कौन सी इनको पसंद आती है। देखें तो उस लिहाज से जो है ना वो को बाहर कर दिया मैंने आज़ाद। तो ट्रीटमेंट करने के बाद अब वो काफ़ी बेहतर हो गए, इससे पानी भी नहीं ज़ाया होगा। गन अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू उत्पाद पेट हाउस। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, सबके बर्ड भी ठीक होंगे और आप उनका अच्छे तरीके से ख्याल भी रख रहे होंगे। तो यार 2-3 दिन बारिशें भी लगी हुई थी, तो इस वजह से ब्लॉग न्यूज़ के लिए सॉरी। साल में पहली मरतबा मैंने छुट्टी की ब्लॉग की, तो बारिश भी हो गई थी, इस वजह से ब्लॉग भी नहीं आ रहा था। उसके अलावा मैं थोड़ी सी अपडेट भी कर रहा था और सोच भी रहा था कि क्या करना है क्या नहीं करना। तो आज सुबह मैंने सफाई वगैरह की है सारी, लेकिन उससे पहले जिसने अभी तक प्रभात पेट उसको सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि एज सून एज पॉसिबल हमारे 5K पूरे हो सकें और हम लोग गिव अवे कर सकें। और उसके अलावा 20K फेसबुक का टारगेट है, वो भी कंप्लीट करवा दें ताकि फेसबुक के ऊपर भी हम लोग का काम कर सकें और गिव अवे वाला सिस्टम निज़ाम कर सकें। तो अभी मैं आपको जो बता रहा था ना वो ये कि, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, थोड़ी बहुत चेंजिंग वगैरह मैं कर रहा हूँ साथ साथ और काम भी चल रहा है। तो लेकिन यार एक और चीज़ मैंने सोची है कि यहाँ पे जो कपड़ा साइड पे लगा हुआ है ना, उसको मैं पहले सोच रहा था हटा दूं, फिर मैंने कहा इनको साइडों से कपड़ा नहीं उठा रहा, ये फ्रंट वाला ऊपर ही उठा के रख देता हूँ, क्योंकि अचानक बारिश वगैरह हो जाती है, इसको बंदा फिर नीचे कर देता है। और दूसरा ये कि यहाँ पे छाँव भी अच्छी रहती है, तो वेदर अंदर का अभी इस तरह वो इतना गर्म नहीं है, क्योंकि ये जो है ना ये साया पड़ता है, इस तरह काम आसान हो जाता है। तो लेकिन एक और काम मैंने क्या किया है, ये देखें पानी का मैंने निज़ाम ये किया है कि यहाँ पे इधर लटका दिए, इससे पानी भी नहीं ज़ाया होगा। गन मुर्गियों ने बनाया हुआ है, लेकिन खैर है, पानी इससे ज़ाया नहीं होता है, मुर्गियाँ यहाँ पे पी लेती हैं, छाँव में भी पानी पड़ा हुआ है। अभी मास्टर केज के अंदर चलता हूँ, मास्टर केज के अंदर मैं आपको बताता हूँ कि आप बैठ के, लेकिन उससे पहले जो है ना मैं एक और छोटा सा काम कर लूँ, फिर मैं मास्टर स्केच के अंदर चलता हूँ। तब तक आप जो वीडियो आगे दोस्तों के साथ शेयर कर दें। बैक तो यार चलते हैं सीधा मास्टर केज के अंदर, और मास्टर केज में आज चल के मैं कुछ सोच रहा हूँ कि क्या करना है ना। एक तो मेरा इरादा है जो मेरे जितने बर्ड्स हैं मैं अंदर चल के आपको बताता हूँ, उनको आज़ाद करने का प्लान है, उनको बाहर मैं खुला छोड़ दूँ। केज के अंदर अभी आए हूँ तो इनको ऐसा करते हैं, सबसे पहले तो ये डायमंड आपको आज़ाद कर देते हैं, हालांकि वो अंडा भी उसने उधर दिए हुए, लेकिन फिर भी आज़ाद कर देते हैं। आ जाएगी वापस, ये भी वापस आ जाएगी और वहां से वो दूसरी भी वापस आ जाएगी। इनको तो आज़ाद कर दूं, दरवाज़ा मैंने खुला छोड़ दिया है। उसके बाद बारी आती है लाभ बाट की। लाभ बाट तो इधर ही बैठे रहते हैं ना, इनका भी ओपन कर दिया और इसके बाद ये प्लामेट को भी आज़ादी दे दी यार, खुद ही आएंगे आज़ाद घूमे फिरें ये सारे। इनको बाहर कर दिया मैंने आज़ाद, ये हो गए आज़ाद ये वाले। ये देखें इनके आगे बॉक्सेस वगैरह भी मैं एक्स्ट्रा लगा देता हूँ और ज्यादा। ये देखें फ्लाई चेक करें, पहले एक ही फ्लाई कर सकता है क्योंकि थोड़ा वो इंजर्ड था, तो ट्रीटमेंट करने के बाद अब वो काफी बेहतर हो गए। काफी क्या मतलब कंप्लीट ठीक ही हो गए दोनों, अब अपने पूरा पूरा फ्लाई कर लेते हैं। ये देखें सबको आजाद कर दिया है। ये आगे अपना लाभ बर्ड आ गए, ऊपर प्लामेड आ गए, उसके बाद ये खुमरे तो पहले ही आजाद थे, ये उसके बाद ये डायमंड अब आ गई, डायमंड अब आजाद कर दी। उसके बाद यार असल में बात मैं आप लोगों को एक और बताऊं ना, इनको क्यों मैंने आजाद नहीं किया, ये आपको कल या परसों वाले ब्लॉग में देखने को मिलेगा कि इनको क्यों नहीं आजाद किया। एक बहुत बड़ी रीजन है इनकी, तो सॉलिड रीजन इस वजह से ये इनको इस बंदी किए हुए इनको बाहर नहीं छोड़े, इनकी भी एक रीजन है। तो इनकी तो अभी मैं आपको बता ही देता हूँ कि क्या बात है, इनको आजाद क्यों नहीं किया। लेकिन यार इनकी भी मैं आपको उसके साथ ही बताऊंगा कि इनको आजाद क्यों नहीं किए।
इनको आजाद न करने की जो वजह आप जब जानेंगे तो आप कहेंगे बिल्कुल अच्छा फैसला किए कि इनको आजाद क्यों नहीं किया। बाकी सबको आजाद कर दिया, इनको आजाद न करने की बहुत ही अच्छी रीजन है। और एक खुशखबरी भी है साथ में, एक नहीं बल्कि तीन तीन खुशखबरियां। तो डायमंड हाफ वेयर को भी मैंने इन सबको आजाद कर दिया, साथ में ये ओपन किया। उसके अलावा मैं एक और चीज लेने के लिए जा रहा हूँ। आगे वाले दो तीन ब्लॉग जो है बड़े मजे के, बड़े इंटरेस्टिंग ब्लॉग हो रहे हैं। तो इस वजह से आपने बेल आइकन को प्रेस कर लेना है ताकि आपसे कोई चीज मिस ना हो सके, और वीडियो को आगे स्किप नहीं करना है, क्योंकि अगर स्किप कर लेंगे तो आपसे वो चीजें मिस हो जाएंगी। तो अभी ये देखें, ये जो है ना वो अपना अंडे के ऊपर बैठी हुई है डायमंड डॉग। इसने अंडे दिए हुए, इस वजह से ये अंदर ही है। इसको मैंने गेट दरवाजा खोल दिया, मैंने कहा जो मर्जी ये करे। बाकी जो है ना डिस्टर्ब वगैरह नहीं करता हूँ, जबरदस्ती इसको बाहर नहीं निकालता हूँ। बाकी जो है ना वो सारी अपना बाहर निकल चुकी हैं। ये देखें, एक इधर आ गई है, एक ये अंदर ही है, एक वो ऊपर बैठी हुई है हमरों के साथ। बाकी ये अपना देखेंगे, अब जगह अपने लिए तलाश करते हैं कौन सी इनको पसंद आती है, देखें। तो उस लिहाज से जो जो है ना वो कर लेंगे, फिर अपनी अपनी जगह पे सेटिंग कर लेंगे। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, क्योंकि प्रोडक्ट को मैंने केजेस के अंदर से आजाद कर दिया। मास्टर केज में अपना ये फुल अप्लाई भी कर रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं। तो काइंडली आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन पे प्रेस कर लेना ताकि कोई वीडियो आपसे मिस ना हो सके। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग के साथ, वो आपने मिस नहीं करना है। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।